this MATLAB is nothing but give you the same platform by which you can explore yourself in this programming world. See, that's the main problem, because मैंने second year के students से पहले भी बात किया था, इसी students से, they have a problem for the for this programming language, because उनका base वहाँ पे नहीं बनता है. But MATLAB आपको वही base बना के दे रहा है ultimately कि कैसे how to work, how to use the any platform to implement for implementation or to use the programming language. Are you getting your point? So MATLAB में आप यही चीजें को सीख सकते हैं most simplest way, most easiest way, right? So I suggest all of you just use all basically this particular benefits of this value added course of the MATLAB Simulink and do more experiment of the MATLAB. हमारे पास बिल्कुल latest version है MATLAB का. हम उस पे मतलब के बहुत सारे एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं. उसके बाद मैटलैब को हम एक प्रोजेक्ट में, मेरा मेन एम है इस वाले वैल्यू एडेड कोर्स से कि आपको एक ऐसी पिक्चर दिखाना चाहता हूँ जहां पर आपको लगे कि ओके फाइन दैट इज अ मैटलैब एंड यू विल डेफिनेटली यू विल टेक मोर एडवांटेज ऑफ दिस वैल्यू एडेड कोर्स ऑफ द मैटलैब राइट. मेरा मेन एम रहता है कि हमने जब मैटलैब खरीदा है, हमारे पास कोई चीज अवेलेबल है, देन वी कैन डू दैट. ओके, सो any other person, any other guy, those who want to share their experience with the MATLAB and with this one, any other, just jab log shuru abhi connect hona shuru karenge, any other guy, hello, sab so gaye aaj, Aniket Kesri. Hello, Aniket. Is there any network problem to your side? No, sir. Okay. So, Ritik, समझ में आया? Yes, sir. Okay. So, Ravi is writing, sir, MATLAB is using a software company or not? Yes. Ravi, MATLAB definitely it is being used in the many. See, अपने आपको सॉफ्टवेयर कंपनी से रिलेट मत करो दोस्त. आपका जो बैकग्राउंड है वेरी वेरी गुड बैकग्राउंड, इट्स इलेक्ट्रॉनिक्स बैकग्राउंड. सो जो MATLAB है वो आपको कोर इंडस्ट्री में जाने का एक बहुत बड़ा, एक बहुत क्या है, एक व्हीकल है जहां से आप कोर इंडस्ट्री में इजिली जंप कर सकते हैं. इफ यू से वी नो MATLAB थोरली, ओनली यू से, then definitely they will think about you. I'm not telling ki bhai aaj aap kahin par aisi jagah chale jate hain wahan par, they will think about you, they will definitely give you a job, right? But MATLAB ko thoroughly samajhna, isko widely samajhna, ye bahut important hai. Is it clear to Ravi? Any other question they want to share their experience or they want to do? Any other? Okay. So students are joining because I want to give because it's a lunch time. So that's why I know कि सब अपना lunch के लिए इधर उधर से वो कर रहे होंगे. You can just directly ask. यार ये बहुत अच्छा platform है. Just don't hesitate yourself. What you want to ask, just ask. या कोमल. Komal, hello. Yes, sir. Yeah, Komal, do you have any doubt why you are doing value added course of the MATLAB? Sir, so right now I have no doubt. Okay. Komal, are you from second year or third year? Sir, I am right now third year. Okay, Komal. I think C, section C, right? Yeah, sir. हाँ, मैंने शायद तुम्हें पढ़ाया था लैब में. तो कोमल, आपको अभी इंडस्ट्री ट्रेनिंग कहाँ पे कर रहे हो आप? सर,
every second day student can just listen, because that's very important, because Komal is between basically here. Komal, कहाँ से अपनी industry training कर रहे हो? Sir, I have already joined as an NGO. I am working like an NGO, and I have already trained in Swastika Academy. Basically, I have joined IT sector. I am interested in IT sector right now, so I work for it. So you already joined IT sector? Sir, I don't join IT sector, but my project is done right now. Okay, so so you joined IT sector as a trainee, right? Yes, sir. Okay, so क्या अभी वहाँ पर क्या कर रहे हो भैया? Sir, I'm basically work for a project basically which deals with the customer to overcome from the problems which they face, like app opening and related that problems. Great. So so basically you get the information from the customer and try to solve the. So that is basically on which platform you are working? So basically, right now I have already done Java, Android. At present time, I am working on C, as well as I am working on C++. After that, I have taken a particular revision of C, Java. Sorry. Great, Komal. I just ask one question, simple question. Just tell me honestly. देखो यहाँ पर सब घर के ही लोग हैं. आप हमारे सेशन में हो, दैट इज नॉट द लाइक कि आप कहीं बाहर से इंटरेक्ट कर रहे हो. एवरीबडी बेसिकली फ्रॉम योर साइड, आप सब हमारे घर पे ही हो. हम अभी घर पे ही बात कर रहे हैं, बिकॉज कॉलेज इज नथिंग बट द बेसिकली क्या है, घर है जहाँ पर हम आपको क्या कर रहे हैं, ट्रेन कर रहे हैं बाहर जाने के लिए. ठीक है, तो डोंट हेजिटेट. ठीक है, तो मुझे एक बात बताओ कोमल, कि how you are comfortable in Java, Android and something like that. I am not asking you any question. Just basically basic awareness still. Right? But just I am just asking, are you comfortable to work in the Java and Android? Yes, I am comfortable. So after a lot of research, I am little bit confused at some time whether I work, I will go on hardware or software. So after my after I have seen my interest in hard software, I decide okay. Okay, so that is very great ki you are very much comfortable to work. But kabhi kabha aise hi lagta, because you I think basically from I think electronics background, right? Yeah, yes sir. So electronics background mein aapka interest kaun se subject mein hai? So basically I am interested in microcontroller. I like microcontroller. Nahi dekho main kya keh raha hu, main aapse simple question nahi, aise nahi kar raha hu ki main aapka koi test lena chahta hu. So I am asking ki if you are very much comfortable in microcontroller, तो microcontroller में अगर आपका comfortableness है, तो उसमें काम करने का मन नहीं करता? सर करता है मन सर, लेकिन starting से मेरा CS background में चाहती भी लेना, लेकिन मुझे admission नहीं मिला start पे, तो मैं CS में ही work करना चाहती हूँ, मैं आपको IT sector. Right, that is very good. I am telling you that is very good, because right now what is going on? Because everything is not for the branch specific. See, just listen to everybody. It's not the branch specific. अभी आजकल क्या काम चल रहा है? अगर आप बात करें, अभी हमारे तीन evaluated courses चल रहे हैं. पहला चल रहा है IoT के ऊपर, second चल रहा है neuro sciences के ऊपर. तो इसमें कहीं पर भी electronics आपको दिखती है, या कहीं पर पूरी CS दिखती है, या कहीं पर आपको पूरी mechanical दिखती है? Tell me, किसी को भी. I'm just this is the open question. Because it's not the simple electronics, it's not the only electronics, it is not only CS, it is not only IT, it is not only mechanics. But the thing is that it is the mixture of everything. That's why it is the internet of everything. Are you getting my point? So ये बात ध्यान रखिएगा everybody कि आपको काम अब multidisciplinary या interdisciplinary में करने का time आ गया है. यहाँ पर आपकी नॉलेज शुड नॉट बी रेस्ट्रिक्टेड ओनली फॉर द इलेक्ट्रॉनिक्स,
बट द थिंग इज दैट कि हमें एक ब्रांच में अपने आप को इतना परफेक्ट करना पड़ेगा कि जब दूसरी ब्रांच की बात करें तो उसमें इजिली कर जाए. जो मैंने अभी पहले बताया कि इफ यू नो हाउ टू ड्राइव अ कार तो यू कैन इजिली ड्राइव टू एनी कार विच इज एग्जिस्टिंग इन टू दिस वर्ल्ड. ठीक है ना. आपको क्या टाइम लगेगा, आपको पता है कार को कैसे चलाया जाता है, जस्ट विद द हेल्प ऑफ स्टेयरिंग, विद द हेल्प ऑफ गियर. आजकल गियरलेस कार भी आती है विद द हेल्प ऑफ क्लचेस, विद द हेल्प ऑफ एक्सीलेटर. तो वो सब जगह सेम ही होगा. जस्ट ट्राई टू अंडरस्टैंड व्हाट आई एम ट्राइंग टू टेल यू. सो द प्लेटफॉर्म बेसिकली इफ यू चूज एनी प्लेटफॉर्म बट नेवर रेस्ट्रिक्ट योर सेल्फ ओनली फॉर द ओनली वन ब्रांड. अब इसमें यही है कि MATLAB में एक सबसे बड़ा बेनिफिट है एवरीबडी इफ आई से कोमल आल्सो, बिकॉज दिस MATLAB गिव्स यू ऑल द मिक्सिंग ऑफ ऑल ब्रांचेस. दैट्स व्हाई यहाँ पर अब फोकस नहीं है केवल एक में काम करने में. अगर आप सी प्लस प्लस काम करेंगे तो बाकी के में कैसे करेंगे, पाइथन में काम करेंगे तो बाकी में कैसे करेंगे. सो द एडवांटेज ऑफ दिस MATLAB इज नथिंग बट टू वर्क इन द मल्टी डिसिप्लिनरी टास्क और मल्टी टास्किंग, राइट. So that is a very, very important to learn about the MATLAB. So today we will start now, right? The students will join later on. So earlier we discussed about the MATLAB features, MATLAB basically data type, MATLAB commands, MATLAB inbuilt commands, MATLAB how to give the command into the command history, command window. So today I just show you the MATLAB R2020, right? I got the R2020. That's the latest MATLAB. Okay, so it is showing to everybody. Akash, I got this software from the MathWorks side, right? You can also get the software from the MathWorks side for a 30 days because मुझे करना था. तो आप सीधा MathWorks.com की साइट पर जाइए and just go for the trial version of 30 days. Just enroll yourself, जैसे मैंने पहले बताया था, और उसपे आप directly क्या कर सकते हैं, वहाँ से download करके 30 days के लिए आप उसपे कर सकते हैं. Is it clear to Akash? Is it clear to Akash? ओके रवि सर सी द चैट बॉक्स. रवि व्हाट इज योर क्वेश्चन, कैन यू जस्ट रिपीट इट अगेन. या आकाश इज इट फ्री, इट इज होल टोटली फ्री. ओके फाइन. सो वी आर जस्ट स्टार्टिंग एंड व्हाट इज योर क्वेश्चन, आई एम जस्ट गिविंग यू आंसर इन बिटवीन आल्सो. सो जो मैंने पहले बताया था MATLAB R2020 में सबसे इंपॉर्टेंट दो चीजें हैं वो याद रखना है. पहले तो ये MATLAB का पूरा स्क्रीन में अगर आप देखेंगे, देयर होल MATLAB स्क्रीन इज डिवाइडेड इनटू फाइव कंपोनेंट इन विच द थ्री कंपोनेंट्स आर लुकिंग लाइक दैट. ओके द फर्स्ट इज कमांड विंडो, राइट, वेयर वी जस्ट गिव अ कमांड फॉर द अर्लियर क्लास, लेट से एक्स इक्वल टू वन, राइट. देन सेकेंड वन इज द वर्क स्पेस. ठीक है, वर्क स्पेस में क्या है, जहां पर जो आपने वैल्यू, आपने जो आपने इंस्ट्रक्शन दिया है, जो आपने एक इंटरनल कमांड, जो आपने कमांड विंडो पे डाला है, उसकी जो वैल्यू होगी वो कहां पर आ जाएगी, वर्क स्पेस पे. सो दैट इज द सेकंड विंडो इज द वर्क स्पेस. सी कोई भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज ले लीजिए आप, द मेन इंपॉर्टेंट थिंग इज टू द फर्स्ट इंपॉर्टेंट थिंग इज टू द एनालाइज द डेटा, कि आपका जो डेटा है वो एनालाइज करना एंड द विजुअलाइजेशन, दैट द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग. डेटा को एनालाइज करो, लेट से कोई डेटा है इंटीजर फॉर्म में तो आप सी में क्या करते हो, इंट डिक्लेयर करते हो. लेट से कोई डेटा है कैरेक्टर फॉर्म में, ठीक है, कोई आखिरी कैरेक्टर आ गए तो आप किस फॉर्म में करोगे उसको, कैर फॉर्म में करोगे,
अब देखो यहाँ पे डिफरेंस क्या है, अगर आप कोई डेटा को कैर फॉर्म में आप लेते हैं, मतलब कोई कैर फॉर्म में आपने डेटा लिया, उसमें प्रॉब्लम कहाँ पर आएगा, क्योंकि वो आपको सी लैंग्वेज में डेटा टाइप को सीएच में आपको डिक्लेयर करना पड़ेगा, डेटा टाइप लेना पड़ेगा। बट यहाँ पर क्या है, यहाँ पर जब आप डेटा करेंगे तो ऑटोमेटिकली यहाँ पर भी डिक्लेरेशन होगा, बट देर इज नो नीड टू डिक्लेयर ऑफ योर सेल्फ, मतलब कि आपको डिक्लेयर करने की जरूरत नहीं है, इट विल टेक ऑटोमेटिकली। ओके, सो दैट इज द मेन इंपॉर्टेंट थिंग ऑफ दिस वन। उसके लिए पर आपके स्पेशलाइजेशन स्पेशलाइज कमांड होनी चाहिए, जैसे इमेज पढ़नी है मुझे, राइट तो इमेज पढ़ने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, आई हैव टू रीड द इमेज। इन सी में क्या करना पड़ेगा, सी में मुझे पहले एक इमेज अंदर, इमेज के अंदर क्या होंगे, पिक्सल की इंफॉर्मेशन होगी, मतलब की पिक्चर की इंफॉर्मेशन होगी। पिक्चर की इंफॉर्मेशन किस फॉर्म में होती है, पिक्सल्स की फॉर्म में होती है। पिक्सल्स क्या होते हैं, अल्टीमेटली एक डेटा ही होते हैं, जहां पर 1010 0101, या तो टू या तो ब्लैक एंड व्हाइट डेटा होगा, या फिर सेवन जो प्राइमरी कलर्स होते हैं, थ्री रेड ग्रीन येलो, रेड ग्रीन आर जो रेड ग्रीन और ब्लू या येलो, तो उनको आपने क्या किया, उनको सी के अंदर लाने के लिए यू हैव टू फर्स्ट इंक्लूड दैट डायरेक्टली विच इज रेस्पॉन्सिबल टू एक्सेस दैट पर्टिकुलर डेटा। सेकेंड क्या करना पड़ेगा कि आपको उसको डेटा टाइप को डिक्लेयर करना पड़ेगा जो उस इंफॉर्मेशन को रीड कर पाए। आर यू गेटिंग पॉइंट, क्योंकि पिक्चर की इंफॉर्मेशन कभी भी किस फॉर्म में होगी, या तो डिजिटल फॉर्म में होगी, या फिर किसी पर्टिकुलर ASCII फॉर्मेट में होगी। अब ASCII जो फॉर्मेट है वो अगेन हैज टू नीड्स टू बी कन्वर्टेड टू द डिजिटल फॉर्म। अच्छा, आप सबको पता होगा, बिकॉज ऑल ऑफ यू आर बेसिकली फ्रॉम द इलेक्ट्रॉनिक्स बैकग्राउंड, हाउ टू गेट द डिजिटल डेटा, सबको पता है। फर्स्ट कोई भी डेटा होगा वो किस फॉर्म में होगा, कोई कॉन्टिन्यूस होगा, कॉन्टिन्यूस डेटा को आपने किस फॉर्म में चेंज किया, डिस्क्रीट फॉर्म में चेंज किया। डिस्क्रीट फॉर्म की जरूरत क्यों पड़ी है, बिकॉज द बिकॉज एवरी एलिमेंट इज ऑन द इंटीजर वैल्यू, राइट। बट उसमें क्या है, उसके जो इंफॉर्मेशन है वो कहां पर आ रही है, वो आ रही है पॉइंट्स की फॉर्म, जो अगर आप देखेंगे, अगर उसमें एन की या टी की वैल्यू आपकी फिक्स है, पर ऊपर को क्या वैल्यू आ रही है, 1.4321 1.4321। अब कॉन्टिन्यूस से आपने डिस्क्रीट में डाला, डिस्क्रीट से आप किस में कन्वर्ट करोगे, आफ्टर सैम्पलिंग एंड दैट काइंड ऑफ ऑपरेशंस, क्वांटाइजेशन एंड एनकोडिंग एंड डिकोडिंग, देन इट बिकम्स द डिजिटल डेटा। सो वो किस फॉर्म में बन जाता है, 1010 10 फॉर्म में। अब उसके अंदर जो सैंपलिंग सैंपल सिग्नल है उसको जब क्वांटाइज करते हैं, क्वांटाइज का मतलब क्या है कि आपने उसको बेसिकली कहीं पर किसी फॉर्म में आपने उसको ब्रेक कर दिया। जब आप उसको जैसे 1.4 किसी एक पर्टिकुलर डेटा की वैल्यू है, x इक्वल टू 1.421421, लेट्स से अब उस 1.42124 में अगर आप एक नॉर्मल इक्वेशन यूज करते हैं, तो इसमें अगर आप जितने भी लास्ट के 1.4 डेसिमल के प्लेसेस के बाद जो वैल्यूज को हटाते रहते हैं, राउंड ऑफ करते रहते हैं, तो ऑब्वियसली बात है आपके इक्वेशंस पे क्या होगा, आपके रिजल्ट में फर्क आएगा। ये जो फर्क है, ये फर्क किस में ऐड हो जाएगा, आपकी किस फॉर्म में ऐड हो जाएगा, आपके डिजिटल फॉर्म, राइट, बिट बाइट की फॉर्म में। तो ये जो है, ये हम कहाँ पर आ जाता है, जिसको हम क्वांटाइजेशन के बाद हम क्या कहते हैं, इनको हम कहते हैं एनकोडिंग, और वो किस फॉर्म में आ जाता है, दैट इज नथिंग बट इन द नॉइज फॉर्म। दैट्स व्हाई दिस काइंड ऑफ मिसमैच इज ऑलवेज कम्स इनटू द पिक्चर, राइट। तो मेरा कहने का मतलब है, ये अभी आप थोड़ा जब और बढ़ेंगे आगे जब सीख पाएंगे, द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग जस्ट रिमेंबर कि कोई भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का मेन एम क्या है, डेटा एक्सेस एंड डेटा विजुलाइज, ठीक है। डेटा को कैसे एक्सेस करेंगे, डेटा को कैसे विजुलाइज करेंगे, दैट इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, राइट। आपका नाम है, आपकी आपके नाम के अंदर कितने करेक्टर हैं, वो करेक्टर कैसे कैसे चेंज होंगे बिट की फॉर्म में, बाइट की फॉर्म में। सो दैट इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग यू नीड टू कंसिडर फॉर एवरी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज। तो हमारा मेन काम आज के टाइम में क्या है, इसी तरीके से इसको सिंपल करना, कन्वीनियंट करना, क्योंकि जितना सिंपल रहेगा उतना ही क्या होगा, आपका काम ज्यादा स्पीड अप होगा, और उसको आप कहीं उसको मार्केट के अंदर आप क्या करेंगे, बहुत जल्दी उसको क्या करेंगे, सामान को आप अपने प्रोडक्ट को क्या करेंगे, लॉन्च कर सकते हैं। यही फाइट है आजकल के टाइम में, चाहे कुछ भी हो, IoT में हम सब बात कर रहे हैं, बात बहुत सारी चीज हो रही है, बट एवरीबडी इज वर्किंग ऑन द IoT, बट द हु इज द वन गाय हु जस्ट गिव द IoT एप्लीकेशन, राइट, द रिमोटली,
ठीक है, मतलब कि वो वर्ल्ड वाइड कोई एप्लीकेशन ऐसी कितनी चीजें आ रही है, वो धीरे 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 हर फेजेस में बनता जा रहा है. ठीक है, आई विल शो यू दिस आईओटी एप्लीकेशन बेस्ड ऑन द मैटलैब आफ्टरवर्ड. ठीक है, तो अभी मैटलैब बेसिक्स की बात हो रही है. सो आई थिंक एवरीबॉडी इज गेटिंग दिस वन. सो मेन इंपॉर्टेंट क्या है, डेटा को एक्सेस करना. अब मैंने एक्स इक्वल टू वन लिखा, एक्स इक्वल टू वन का मतलब क्या हो गया, दिस इज अ कांस्टेंट. बट एक्स लिख दिया तो ये क्या हो गया, दैट इज नथिंग बट इट इज नथिंग बट द वेरिएबल, बिकॉज मैंने एक्स डिक्लेयर कर दिया, इट्स अ वेक्टर. अगर मैं सीधा वन लिख देता हूँ देन अगेन इट टेक्स, बट सी इट क्रिएट्स द आंसर. आर यू गेटिंग योर पॉइंट? इट इज बिकॉज वी हैव नॉट डिक्लेयर, सो इट इज अ स्केलर एंड इट इज अ वेक्टर. कैन वी डू दिस इन द सी? नो. फॉर डिक्लेयर दिस एक्स इक्वल टू वन एंड दिस सिंपल स्केलर, यू हैव टू डिक्लेयर द हेडर फाइल फॉर रिस्पॉन्सिबल फॉर एक्सेसिंग दिस पर्टिकुलर डेटा वेरिएबल, डेटा टाइप, और डिक्लेयर द डेटा टाइप. राइट, सो द फर्स्ट इंपॉर्टेंट विंडो इज कमांड एंड सेकेंड इज द वर्क स्पेस. इफ यू जस्ट लुक एट द वर्क स्पेस, आई जस्ट गो दिस वन. सो सी दिस इज अ डबल, मैंने आपको बताया था ये क्या एक अरे है. इस एरे में क्या इंफॉर्मेशन है, डेटा की इंफॉर्मेशन. सो वन बाय वन में क्या आया, केवल एक ही था वन. इट एलोकेट दिस वन. नाउ अब देखो, अगर मैं x इज इक्वल टू 1, 2, 3, 5 करता हूं, देन हाउ मच बेसिकली इंटीजर, हाउ मच नंबर्स इनटू दिस पर्टिकुलर अरे, 1, 2, 3, 4, 4 नंबर्स हैं. ठीक है, अब देखो जो हमारी पुरानी वैल्यू थी x की 1 की, वो यहां से चली गई, क्योंकि द सेम डेटा सेम वेरिएबल वी डिक्लेयर हियर. बट यहां पर अब हमें पता लग गया कि वो उसने क्या किया, ओवरराइड कर लिया. सो ये जो चीजें हैं, ये चीज याद रखने की होती है कि जब हम कोई वेरिएबल डिक्लेयर करते हैं तो देन वी नीड टू अंडरस्टैंड कि वो वेरिएबल हम दोबारा से डिक्लेयर ना करें, अदरवाइज दिस वेरिएबल मिसमैच विल डेफिनेटली क्रिएट्स अ प्रॉब्लम इनटू दैट. फॉर दैट व्हाट, अब देखो अब इसमें क्या आ गया, 1 row and 4 columns. अब इसके ऊपर मुझे ऑपरेशन करने हैं, क्योंकि मेरा जो डेटा है, इस डेटा को आप किसी की समझ लो, चाहे इसको आप इंटीजर, चाहे इसको आप पिक्चर की इंफॉर्मेशन समझ लो, चाहे इसको आप कोई पर्टिकुलर सिग्नल की इंफॉर्मेशन समझ लो, चाहे इसको देख लो, दैट इज द इंफॉर्मेशन विच गिव्स इनटू द फॉर्म ऑफ डेटा एंड इट इज वेयर इट इज बीइंग स्टोर्ड इनटू दिस पर्टिकुलर मेमोरी. तो वर्क स्पेस क्या है, इट इज स्टोरिंग मेमोरी, बेसिकली मेमोरी कॉम्पोनेंट, जहां पर आपका डेटा सारा क्या हो रहा है, स्टोर हो रहा है. मैटलैब में सबसे बढ़िया बात है, आप जो भी करेंगे सब कुछ स्टोर होता चला जाए. नाउ यू वांट टू चेंज दिस वेरिएबल हेयर, अगर आपने यहाँ पे चेंज करना चाहते हैं तो यू कैन डायरेक्टली चेंज हेयर फ्रॉम दिस वन. तो 3 की जगह आपने क्या कर दिया, यू जस्ट चेंज हेयर ना 8. नाउ इट इज ऑटोमेटिकली चेंजिंग, सी द सेम रिफ्लेक्शन इज हेयर. राइट, नाउ यू वॉन्ट टू चेंज हेयर 5th में, अगर आप इसको करना चाहते हैं 1.567, then again the structure of this variable size of the variable becomes the more, it is in the 5, it is basically it takes the 5 variable, you can say it takes the length of this variable is the 5. Right, now yahan par agar main x keval put kar, x keval type karunga command window pe and just do that, see दे दिया इसने अपने आप ही. अब ये देखो, मैंने वहां जो किया था 1.567 डेसिमल, देन इट ऑटोमेटिकली अंडरस्टैंड कि जो आपका लास्ट का डेसिमल था, इसने ऑटोमेटिकली सबको क्या कर दिया, उतने ही डेसिमल प्लेसेस पे डाल दिया. बिकॉज दैट इज द वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टू गेट अंडरस्टैंड अबाउट दिस पर्टिकुलर वेरिएबल, डेसिमल वैल्यूज जो होती है बहुत इंपॉर्टेंट होती है, बिकॉज यही हमें इंफॉर्मेशन देती है कि आपका जो डेटा है वो कितना प्रिसाइज है, कितना एक्यूरेट है. एक्यूरेसी, हाउ टू कैलकुलेट द एक्यूरेसी बेस्ड ऑन दिस पर्टिकुलर डेटा. राइट, सो दिस विंडो इज नथिंग बट द वर्कस्पेस विंडो वेयर ऑल योर इंफॉर्मेशन बीइंग स्टोर्ड. तो हमें यही चाहिए नाउ. राइट, सो एंड द थर्ड वन इज द करंट फोल्डर, जहां पर आप जिसमें काम कर रहे हैं. राइट, यू कैन चेंज द करंट फोल्डर फ्रॉम हेयर, गो दिस वन, देन if you want to change like this one application, you want to go for home, right? So this is a one information. Now I just want to create a folder here. So you can create a folder also. You can create a command. You can do the कहाँ पर create होगा folder? जो आपका काम होगा कहाँ पर create होगा? Home के अंदर. How to create that?
MKDIR, लेट से मैंने इसको क्या डाल दिया, इसको डाल दिया वैल्यू एडिट कोड VAC underscore code. Just remember one thing, for doing the programming, everybody is doing the programming, but to do the program in a very simplest and in a very understandable way, that is very important. कई बार हम प्रोग्राम लिखते हैं बट हम लिखते चले जाते हैं, हमें समझ नहीं आता हम क्या लिख रहे हैं, ठीक है. वो रिफ्लेक्शन किसके ऊपर पड़ेगा, वो रिफ्लेक्शन है तो आपके ऊपर ही पड़ेगा इन फ्यूचर, या फिर दूसरे के ऊपर पड़ेगा जो उससे काम कर रहा है, ठीक है. क्योंकि वो जब देखेगा, वो ये देखेगा कि आपने कैसे वेरिएबल डिक्लेयर किया जो उसको समझ नहीं आ रहा है, कैसे फाइल नेम लिखा वो समझ नहीं आ रहा है. तो यहाँ पर हमें हमेशा कभी भी कहीं पर भी आप कोई भी सॉफ्टवेयर प्रोग्रामिंग करें, वहां पर जो वेरिएबल नेम होगा दैट शुड बी वेरी मीनिंगफुल, राइट. बट वन रेस्ट्रिक्शन इन मैटलैब, कि अगर आपको मैटलैब में कोई वेरिएबल नेम देना है या फाइल नेम देना है, वो किसी भी मैटलैब के इनबिल्ट फंक्शन से मैच नहीं होना चाहिए. जस्ट रिमेंबर दिस वन, let's say I just want to do something into that particular visualize a sine wave form, but sine wave form ka visualization hum jo bhi usme likhenge wo cheez sine nahi likh sakte, because sine will again mismatch the same word jo aapne banaya, wo uske inbuilt function mein kya karega, problem karega. Now I just create this make directory, operation not supported mkdir. Now here comes the picture, okay fine, mk directory m तो नहीं है, अब मुझे इसमें क्या करना पड़ेगा, then go for help. अब या तो उस वाली help पे जाओ, then mkdir. See, ये क्या है, brief help है मैटलैब की, जैसे C के अंदर भी होती है. तो ये आपकी graphical help है, इसमें आप क्या करते हो, simple आप उसमें जाके देख सकते हैं, राइट. तो इसमें आपको जो डायरेक्टरी अगर आपको बनाना है, आपको एक फोल्डर बनाना है, तो कैसे बनाओगे, मेक न्यू डायरेक्टरी mkdir, देन पेरेंट डायरेक्टरी, देन न्यू डायरेक्टरी, मेक द न्यू डायरेक्टरी ऑफ दिस वर्क, राइट. तो अब उसमें क्या करना पड़ेगा, हेयर आल्सो फर्स्ट गो फॉर दिस pwd, दैट वर्किंग डायरेक्टरी, दिस इज अ होम. देन पीडब्ल्यूडी का मतलब क्या है, दैट इज अ वेरी गुड कमांड, हर जगह यूज होता है, प्रेजेंट वर्किंग डायरेक्टरी, किस डायरेक्टरी में भी आप हैं वो कहां पर है, होम के अंदर है. नाउ इसके अंदर अगर हमें देखना लिस्ट ऑफ फाइल्स कौन कौन से डायरेक्टरी के अंदर, तो lsa, देयर इज नो एनी फाइल इज देयर. तो मुझे क्या करना है, अब मुझे मेक डायरेक्टरी करना है. अब मेक डायरेक्टरी करने के लिए हो सकता है इट इज विल नॉट बी क्रिएटिंग फॉर दिस वन, तो मुझे कहां पर जाना पड़ेगा, अगेन बिकॉज दिस इज अ मैक सिस्टम, ये बहुत सारी चीजें अलाउ नहीं करता है. तो अब हमें क्या करना पड़ेगा, हमें दूसरे लेवल पे जाते हैं जहां पर हम अपने डायरेक्टरी को बना पाए, ठीक है. कहां पे जाएंगे, यूजर्स में, देन वैभव शर्मा में, देन आई जस्ट गो फॉर द टॉपिक, ठीक है. नाउ अब देखो ये पूरा भर गया कमांड विंडो, अब मुझे इसको क्या करना है, बार बार क्लियर करना है, अदरवाइज ये यहाँ पर आपको पुरानी इंफॉर्मेशन से क्या करेगा, प्रॉब्लम करेगा. तो मैं क्या करूंगा, clc, तो पिछली बार हमने किया था क्लियर. नाउ दिस वेरिएबल इज स्टिल हेयर, अगर मैं अभी एक्स करूंगा तो अगेन इट गिव्स द वैल्यू, ओके. नाउ व्हाट आई हैव टू डू, आई हैव टू क्लियर दिस वर्कस्पेस आल्सो, क्लियर ऑल, सी वर्कस्पेस इज क्लियर. अगर मैं एक्स डालता हूं तो देन इट इज नॉट बीन अनरिकॉग्नाइज्ड फंक्शन, बिकॉज मैंने डिक्लेयर ही नहीं करा, देन clc. नाउ डू दिस pwd, pwd हम कहां पर है, यूजर वैभव शर्मा एंड डॉक्यूमेंट. नाउ आई हैव टू मेक अ डायरेक्टरी mkdir value added code on MATLAB. Now it is creating. See, तो तीन चीज एक साथ चल रही है, करंट फोल्डर, अब यहां पर देखो आप करंट फोल्डर यह आगे MATLAB का, देन कमांड विंडो जहां पर आप कमांड देंगे, देन वर्कस्पेस, तीनों चीजें एक साथ चल रही है. नाउ जस्ट लुक एट दैट pwd डॉक्यूमेंट. अब अगर आपको कहां पे जाना है, VAC MATLAB पे जाना है, तो कैसे करोगे, सिंपल सी बात है, CA VAC_MATLAB. Now go for again pwd, present working directory, there is no any thing into there, ठीक है, इस वाली डायरेक्टरी में कोई भी फाइल नहीं है इस फोल्डर में. तो अब आपको आपको देखना क्या है कि lsa जो कमांड है वो कहाँ का कमांड है, वो लिनक्स का कमांड है, लिस्ट ऑफ फाइल. अगर आप देखना चाहते हैं dir, तो dir इज अगेन कमांड विद डॉस कमांड.
तो ये कमांड जो है अगर आप देखना चाहते हैं तो कहां से देख सकते हैं, हेल्प, देन गो फॉर दिस हेल्प वर्क एंड गो फॉर दिस पर्टिकुलर कमांड. देयर आर लॉट ऑफ कमांड्स आर हियर, वॉट, सीडी, टाइप, आरके, आरएम डायरेक्टरी, ये सब आपको देखना पड़ेगा. देन इफ यू वांट टू गो फॉर लाइक एनी कमांड लाइक वर्जन, वर्जन ऑफ दिस क्या है, ये रिलीज क्या है, तो उसका क्या करेंगे, वर्जन, ठीक आ गया. आर 2020A अपडेट 4, वर्जन क्या है 9.8.0, ये उनका अपना है. जनरली हम कहां से शुरू कर देते हैं, 9.8, राइट. तो ये चीज आपको किस कमांड ने दे दिया, वर्जन में. तो ये कौन से कमांड है, इनबिल्ट कमांड है, राइट. सो देन द कमांड इज व्हाट, ठीक है. देन अगेन इफ यू वांट टू नो अबाउट व्हाट इज द मीनिंग ऑफ व्हाट, हेल्प व्हाट में जाओ, व्हाट लिस्ट मैटलैब स्पेसिफिक फाइल्स इन द डायरेक्टरी, क्या कर रहा है, मैटलैब स्पेसिफिक फाइल्स कितनी है वो इसके बारे में बता रहा है, कोई भी नहीं है. So that is the way we are doing that. Then the second more important command is who, WHO, who. So your variable, ये किसके बारे में बताता है कि आपके कितने इस पे variables created है. अब इन सब commands को आप दो तरीके से देख सकते हैं, तो command window पे जाके एक यहाँ पर, जैसे मैंने यहाँ पर देखा, यहाँ पे brief में command मिलेगा help who. Look at that, who lists the variables in the current workspace. ठीक है, current workspace में अगर हम यहाँ पर एक अभी क्रिएट करके देखते हैं, लेट्स से x इक्वल टू 1, 2, 3, 4, 5. नाउ आई विल डू द हु, योर वेरिएबल आर व्हाट, x. अगर मैं एक और डिक्लेयर करता हूँ y इज इक्वल टू 2, 3, 4, 5, समथिंग लाइक दैट, देन हु, द वेरिएबल्स आर x एंड y. ये जब पता लगते हैं, जब आप एक अपने अपने फाइल बनाई और एक मेन फाइल बनाई जिसके अंदर आपके डिफरेंट और फाइल्स हैं, यहाँ पर एक फंक्शन क्रिएट करना चाहते हैं, हमको पता ही नहीं कौन सी, कौन से वेरिएबल आपके किस में फंक्शन, या तो शुरू से उसपे ध्यान रखो, ठीक है. अदरवाइज आपको क्या करना पड़ेगा, आपको दोबारा उसको देखने के लिए इस तरह के कमांड यूज करने पड़ेंगे, जहां पर ये सारे वेरिएबल यूज हो चुके हैं. देन यू कैन, यू कैन क्रिएट योर ओन वेरिएबल. जनरली व्हाट नीड्स यू सपोज टू डू, you have to declare, you have to write a name of the variable by their actually its importance. Let's say agar sine wave mein aapne agar y ko to sin omega t plus phi karte hain, to usme hame kya karna padega, sabse kiski value chahiye hame, t ki. So t mein humne kya likh diya, sin, hame kaise likh diya, t underscore, agar declare karna hua hame kahin par, t underscore sin, matlab sin ka time. इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, उसको लिख सकते हैं. दैट इज द वे ऑफ दिस वर्क, कमांड विंडो, वर्कस्पेस एट करंट को. इट्स ओके टू एवरीबॉडी. नाउ द मोस्ट इंपॉर्टेंट इज अगेन, व्हाट इज दैट, हाउ टू क्रिएट अ फाइल. अब देखो इसमें मैंने अगर सीएलसी कर दिया तो खत्म हो गया, यहां से मैंने क्लियर ऑल कर दिया तो खत्म हो गया, ठीक है. इसको मैं रीयूज कैसे कर पाऊंगा, वहां पर हम किसकी यूज करते हैं, हम यूज करते हैं बेसिकली फॉर द स्क्रिप्टिंग फाइल और एडिटर. उसको करने के लिए क्या करना पड़ेगा, देयर आर टू थिंग्स जो R2020 में दिया हुआ है, आपने कर रखा होगा. पहला तो है न्यू स्क्रिप्ट, इसके अंदर आप सिंपल जैसे हम कुछ लिखते हैं x इक्वल टू 1, 2, 3, 4, देन उसके बाद प्लॉट x, ठीक है. एक तो तरीका ये है, राइट. आपने क्या किया, उसको फिर सेव कर दिया. सेव कहाँ पे किया, सेव AS. AS कहाँ पे किया, VS से MATLAB में. What is the extension? M. Just take care of this one. आपने क्या लिखा इसके लिए, VS से file, ठीक है, या इसको VS से _1, ठीक है. कहाँ पे सेव किया, इस पर्टिकुलर .m में, एंड सेव दिस वन. नाउ हाउ टू एग्जीक्यूट दिस वन, कैसे एग्जीक्यूट करोगे, just go this run command and just to execute this basically line. अब see, look at that. ये हमारा xy curve था. इसके अलावा बहुत सारे curve कौन से आ सकते हैं, basically you can just go for another curve also interactively directly with this start, this one, that to rotate in the 3D, right. तो इसमें आप उसको क्या कर सकते हैं, उसकी तरीके से आप उसको use कर सकते हैं. now
अब हमें क्या करना है बेसिकली, आई नाउ द फोर विंडो कम इनटू द पिक्चर. नाउ द फाइव कंपोनेंट्स पूरे हो गए. पहला करंट फोल्डर, फिर ये कमांड विंडो, दिस वन वर्कस्पेस, नाउ दिस इज द एडिटर जो अपने आप आ गया, और सबसे लास्ट का क्या है, दिस पर्टिकुलर पाथ, वो किस पाथ में है. अभी एक चीज और रह गई है, क्या, हिस्ट्री आइटम. ठीक है, हिस्ट्री आइटम कहां से ले सकते हैं हम, बेसिकली जस्ट गो फॉर दिस वन. View and the history of So we can look at the history of the command also from this particular thing. I think कहाँ से होगा वो, इसमें learn MATLAB. You can just look at also here help. जो चीज ना है वो सीधा लिस्ट में, इसमें आप लिखो help history. See this is again history requires one of the following: neural DDB 2 delay, something like that. Or how to track the history? So I think from this particular view, expand, collapse, code, folding, split document, left, right, document, tabs, position, shrink, right, highlight, current line, show line numbers, enable, split document ho gaya, tabs ho gaya, single, custom, okay. So this is basically do for this one. Fine. So now what you have to do, you have to just clear the command clc again, or this one. Now you want to execute this vac1.m from the command window. Aapko kya karna padega, ab ya to aap aapne yahan par gaye aur aapne isko kya kiya, editor pe jaake yahan se run kiya, that's the one way. Second tarika kya hai ki aap seedha command window pe jao, dekho aapki file kahan pe padi hai. VAC underscore MATLAB के अंदर ये वाली एक फाइल है VAC underscore 1.m, सीधा इसको क्या करोगे VAC underscore 1 से एग्जीक्यूट कर दोगे. सो बाय द टू वे यू कैन एग्जीक्यूट योर कमांड, यू फाइल और योर स्क्रिप्ट. इसको हम क्या है, ये स्क्रिप्ट, क्योंकि हमने इसको क्या बोला था शुरू में, बेसिकली दैट इज नथिंग बट वॉट इज से इज द इंटरप्रेटर. सो दैट्स व्हाई इट हैज द स्क्रिप्ट. So that is the command history. Are you sure want to clear your command history? No. ठीक है, तो command window, अब वो यहाँ पे कहाँ पे होगा, कहाँ पे ज़रा कुछ जगह है वो एक बार देखना पड़ेगा, right? तो ठीक है. Now this is the one thing जो already आपको कर लिया होगा. Second क्या है, there are the new live script. ये एक नया फीचर है जो केवल 2020 के अंदर है. ठीक है, उसके अंदर क्या है, क्रिएट द लाइव स्क्रिप्ट दैट कंटेन्स कोड आउटपुट एंड फॉर्मेटेड टेक्स्ट इन सिंगल एग्जीक्यूटेबल डॉक्यूमेंट. मतलब कि इसके अंदर आपके ऊपर फैसिलिटी है कि आप इसको एक डॉक्यूमेंट की तरह से क्रिएट कर सकते हैं, सिंपल डॉक्यूमेंट की तरह से क्रिएट कर सकते हैं. देयर इज नो नीड टू बेसिकली गो आउटसाइड एंड एड द थिंग्स. लेट्स से क्या, जैसे मैंने अभी लिखा था एक्स इक्वल टू 1, देन y is equal to 2, then z equal to x plus y. ठीक है, अब नाउ जस्ट गो फॉर दिस अनदर सेक्शन लाइव एडिटर. Just look at that. If you want to, first you have to first save this one. Save कैसे करोगे? उसके बाद जाओगे आप यहाँ कहाँ पर जाओगे? Just save
this home. This is the save, then save as, then see, look at that, this is the MLX script में simple क्या command था उसमें, केवल M का था, जो script का जो extension था, जो simple script थी इसका क्या है, MLX, इसको हमने क्या लिख दिया दोबारा से, V value added course F या underscore 2 dot MLX, कहाँ पे show होगा, ध्यान रखिएगा, यहाँ पर हो गया, ये यहाँ पे save हो गया, now, What is that? I just go for section break. अब देखो एक section बन गया था मेरा. Now second section. अब यहाँ पर मैं क्या कर सकता हूँ? Let's say मैंने इसमें लिखा r equal to 4, then area of circle equal to क्या होता है? pi square क्या होता है? pi r square. तो pi into r into r ठीक है so that is nothing but the section and now again you just section break and just go for this one you do that अब उसके ऊपर आप लिखना चाहते हो section break के ऊपर कि यहाँ पर आपको कैसे वो execute होगा तो आपने क्या किया उसको save कर दिया save करने के बाद you just run this one look at that यहाँ पे workspace में जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी automatically यहीं पर ही सेम विंडो विल स्प्लिट विंडो विल गिव यू ऑल दिस काइंड ऑफ एग्जीक्यूशन x इक्वल टू 1 y इक्वल टू 2 r इक्वल टू 4 देन दिस पर्टिकुलर आउटपुट ऑन द राइट एंड लुक एट दैट r इक्वल टू 4 जो उसने यहां पे कर दिए जो राइट पे जाने के लिए मतलब सेम विंडो में आपने क्या कर दिया इंटरेक्टिव बना दिया सेम उसमें आपने दोनों जगह पर आपने उसको यूज कर लिया ठीक है सो दिस इज द लाइव एडिटर नाउ यू कैन राइट आल्सो अगर आप चाहते हैं कि इसके ऊपर आप लिख भी लें इसको तो आप इसको लिख भी सकते हो कैसे लिखोगे दिस वन टेक्स्ट लेट्स से आप लिखता हूं कैलकुलेट area of circle right उसके बाद text लिख दिया उसके बाद section break ठीक है यहाँ so by which the thing is that you can create the whole thing into the one live editor also and you can use the equation also enter your equation this the equation is there right koi bhi equation agar wo chahiye jaise hum karte to wo tool agar aap bahar dekhe jab aap microsoft mein likhte hain word mein to wahan se alag jana padta hai but yahan par kya hai yahan par automatically aapka ek hi tool par aap yahan par kaam kar sakte hain so that is the equation of this one then This is the image. If you just want to get the image of this one, right? So and okay. So by which you once you just calculate run this particular code, so you can. Execute the code into the section form also, run section or या पूरा code. अगर आप section में करना चाहते हो क्या करेंगे run section. Let's look at that. तो इसमें क्या हो गया Z की value आ गई देखो but area की value अभी उसमें वो नहीं उसने section wise उसको क्या किया use किया then again run an advance.
रन एडवांस में क्या करेगा वो कि यहाँ पर अगर आर की वैल्यू चेंज करना चाहते हो आप, तो आपने क्या किया, लेट्स से फिक्स कर दिया, देन अगेन रन एंड इट विल बी कैलकुलेटेड हियर. सो दैट इज द लाइव एडिटर, दैट आर द मोर अगेन मोर इम्पोर्टेंट बेसिकली मोर फीचर्स आल्सो इनटू दिस पर्टिकुलर पार्ट. सो सो दिस इज द लाइव एडिटर, लाइव न्यू लाइव स्क्रिप्ट एंड द सिंपल न्यू सिंपल स्क्रिप्ट फॉर दिस राइट. Now, the most important, what you have to do, you can want to, how to you access the data, how to get the data from the different, basically, the matrix, right? So, वो कैसे देखोगे आप? Just, I just go for this one. This is going against the online of all these particular courses. I think तुमने पहले भी कर लिया होगा, ठीक है? So how to run the script we already know. Desktop editor, MATLAB editor, running script, so manually entering arrays. That is a very good platform by which you can self generating, self access this particular instruction and this particular code with yourself and get the result and get the certificate also, right? So that is the most important part, how to do that. Running script we already done. See, this is the running script, which are, this is a live editor. MLX mein instructions are the task. Ye sara kuch aapne ek mein likh diya without doing without doing giving the extra command. So task one kya tha ki usme r equal to 0.5 aapne likha, then the code has set up the instruction x equal to pi r square. Matlab kehne ka matlab ki sab kuch, that is very, this window, this editor window is very interactive than the simple window jo humne abhi tak apne yahan par kiya tha. So ye ek naya feature hai iske andar. Now you want to execute this one, this will be executed. R equal to 0.50 यहाँ पर आ गया वैल्यू एंड पाई आर स्क्वायर की वैल्यू जो फाइनल रिजल्ट यहाँ पर आ गया. सो दैट इज द वन वे बाय विच यू कैन डू दैट. देन नेक्स्ट सेक्शन मैनुअली एंटरिंग अरे, यहाँ से आपका मैटलैब का एक्सेसिंग ऑफ द डेटा शुरू होता है. हाउ टू एक्सेस द डेटा इन द फॉर्म ऑफ दिस वन, जस्ट फोकस ऑन दिस वन. Okay. The task one, single number called a scalar is actually one by one array, making it contains one row and one column. ठीक है, वो हम already वहाँ पे कर चुके थे. ठीक है, now go to the task. तो यहाँ पर एक वेक्टर जो मैंने बताया था क्रिएट किया x equal to 4, राइट, ये कौन से एडिटर पे हो रहा है? लाइव एडिटर पे हो रहा है. नाउ आई जस्ट वांट टू रन इट, आई जस्ट रन इट, x equal to 4 क्या हो गया, ये यहाँ पर रन हो गया. ठीक है, नाउ द सेकेंड टास्क, क्रिएट ए एरे एलिमेंट x विथ टू एलिमेंट 7 एंड 9. ठीक है, आई थिंक देयर इज अ प्रॉब्लम विद दिस वन.
all of you just go for this matlabacademy.network.com जो मैंने आपको पिछली बार ही बताया था, इससे जाके एक बार अपने जितने भी टास्क है जो हम कर रहे हैं इसको रिपीट जरूर करो, जिससे कि आपका सर्टिफिकेट लास्ट में 100% आ जाए. That's why I just take this one. I think due to the net problem or something like that. Otherwise, I have to just go log out. Issue come up. So. What is the task to create two elements, array elements with multiple elements using square bracket 3-5 भी हमारा हो गया, सिंपल था. थ्री बहुत इंपॉर्टेंट है, वेन यू सेपरेट नंबर्स बाय स्पेसेस और कॉमा तो वो क्या बताता है, या तो इट कन्वर्टेड टू न्यू रो वेक्टर और इज एरे वे विद वन रो एंड मल्टीपल कॉलम, राइट. तो अगर मैं उसी मैटलैब में एक बार जाता हूं, गो दिस वन, क्लियर. Now, x equal to 3-5. It creates, now I just want to convert into the simple row or column. So, agar main kya karunga isme? X equal to, see this is a command history. Ye command history aagi na? Aapne ek baar usko kiya, wo sari command jo abhi tak hum kar rahe the, wo sari command history yahan par aa gayi. Aap yahan se kya kar sakte ho? Yahan se aap usko copy bhi kar sakte ho. ठीक है, ये सारा कॉपी हो गया होता चला जाएगा, राइट. वो सारा आप यहाँ पर कर सकते हो, ठीक है ना. तो ये बेसिकली अब क्या करना पड़ेगा आपको, नाउ x इक्वल टू 3, नाउ व्हाट इज द सेमी कॉलन, व्हाट इज द मिनिमम सेमी कॉलन हियर, जस्ट टू बी कि वहां से 3 के बाद उसने क्या किया, उसको डिस्ट्रैक्ट कर दिया. और 3 एंड 5 उसने किस में डाल दिया, रो को, जस्ट चेंज इनटू द पर्टिकुलर कॉलम, राइट. ठीक है ना, सो दैट इज द मेन एम ऑफ द कॉलम. वो क्या कर रहा है, उसको डिस्ट्रैक्ट कर रहा है, उसको वहां से क्या कर रहा है, एंड कर रहा है उस पर्टिकुलर एलिमेंट को, राइट. जैसे कि x इक्वल टू 2, देन सेकंड एलिमेंट 3, देन सेमी कॉलम मैंने डाल दिया 4, देन सेकंड कॉलम 5, 2-3 एंड 4-5 कहां पे लिया है, इट चेंज इनटू दिस वन. अगर ये चीज आप सी में करोगे, देन व्हाट यू हैव टू डू, यू हैव टू फर्स्ट एक्सेस दिस पर्टिकुलर number into the rows and column, then change with the help of some kind of command. But here क्या है, यहाँ पर आपने केवल x vector create किया, create करने के बाद आपने simple क्या किया, 2-3 के बाद अगर आपको दो row दो column चाहिए, तो जहां पर चाहिए वहां पर आपने क्या कर दिया, एक उसका semicolon create कर दिया. So that is the main aim of this semicolon, and that is basically for using this one, right. Now, task 4, create a row vector name x that contains the value of 3, 10 and 5 in that order. ठीक है, तो 3, 10, 5 in that order में कैसे होगा? Simple है, 3, 10, 5 in that order होगे. Then, next task, create a column vector name x that contains the value 8, 2 and minus 4 in that order. तो कैसे करेंगे? मतलब कि 8, 2 और minus 4 किस में होना चाहिए? Column में होना चाहिए. तो column में कैसे करेंगे? x इक्वल टू 8, अगर मैं करता हूं 2-5, तो ये एक रो बन गई. अब इसको मुझे कॉलम में कन्वर्ट करना है, तो क्या करूंगा, 8 देन सेमी कॉलन, देन सेमी कॉलन, देन -5 दिस पर्टिकुलर रो. सो दैट इज, इफ दिस रो इज बेसिकली कन्वर्टेड टू दैट पर्टिकुलर कॉलम, सो दैट इज द वे बाय विच यू कैन access and you can change the row into column and column into that particular row, right. Now the sixth task, you can combine spaces and semicolon to create a matrix which is an array with multiple rows and columns. Wo maine aapko bataya 3, 4, 5, 6, 7, 8 karke maine aapko pehle bata diya. Now 7, in MATLAB you can perform calculation within the square bracket. Agar aapko कोई भी पर्टिकुलर एलिमेंट के ऊपर जो भी आपको ऑपरेशन करना है, तो उसको किस में रखना पड़ेगा, आपको स्क्वायर ब्रैकेट में रखना पड़ेगा, ठीक है. कैसे,
जैसे कि x मैंने ऑलरेडी क्रिएट किया हुआ था 4, ठीक है, अब मुझे इसका स्क्वायर रूट स्क्वायर लेना है, तो कैसे करूंगा, ये देखो, दैट्स आल्सो वेरी इंटरेस्टिंग, लेट्स से x इक्वल टू 4, ठीक है, अब मुझे इसके दो उसके दो एलिमेंट चाहिए स्क्वायर रूट में, तो मैं क्या करूंगा, x z इक्वल टू स्क्वायर ब्रैकेट, देन एस क्यू, इसको आप टैप भी करेंगे तो उसमें आपको पता लगेगा कौन सा फंक्शन है, ये जनरली आजकल सब उसमें होता है, एस क्यू आर टी, देन स्क्वायर रूट ऑफ किसका, x, ये देखो इसमें बता दिया, ठीक है, उसके बाद मैंने यहां पर स्पेस छोड़ दिया, बिकॉज हम क्या करें, पूरे वेक्टर के ऊपर ऑपरेशन कर रहे हैं, तो दो ऑपरेशन हो गए साइमल्टेनियसली, स्क्वायर रूट भी ले लिया और 4 का मैंने क्या कर दिया, स्क्वायर भी कर दिया, 4 देन दिस पर्टिकुलर स्क्वायर एंड जस्ट कीप इनटू दिस पर्टिकुलर ब्रैकेट, तो इसका मेन एम क्या है, इनवैलिड एक्सप्रेशन चेक फॉर मिसिंग मल्टीप्लीकेशन समथिंग लाइक दैट, तो मैंने कहां पर ये कहां पर एरर आया है, अगर हम इसको एक काम करते हैं, इसको जेड इक्वल टू फोर मल्टीप्लाई बाय टू, देन वेयर इज द प्रॉब्लम इन दिस वन, देन वी हैव टू फाइंड आउट स्क्वायर रूट ऑफ एक्स, देन फोर इज दिस पर्टिकुलर स्क्वायर, फोर स्क्वायर रूट ऑफ माइनस फोर इज दिस वन, एंड फोर का स्क्वायर उसने 16 किया है, इसका मतलब हमारा वहां पे दिक्कत क्या है, इसको जस्ट रीड आउट द एरर, इनवैलिड एक्सप्रेशन चेक फॉर मिसिंग मल्टीप्लीकेशन ऑपरेटर मिसिंग और अनबैलेंस्ड डेलिमिटर्स और अदर सिंटैक्स एरर टू कंस्ट्रक्ट मैट्रिक्स यूज ब्रैकेट इंस्टेड ऑफ पेरेंथेसिस, तो हमने कहां पर गड़बड़ किया हुआ है, कहीं पर हमने गड़बड़ किया हुआ, यस, अब देखो आप यहाँ पे स्क्वायर ब्रैकेट लग गया, यहाँ पर मैंने x की लगा दिया, ये वाला नहीं यूज नहीं हुआ, दैट्स व्हाई इट गिव्स अ प्रॉब्लम, तो टू डीबग द प्रॉब्लम अगेन इट्स अ वेरी सिंपल टास्क, मुझे क्या करना पड़ेगा यहाँ पे, या तो इसको मैं हटा देता हूँ राइट, और उसके बाद इसको मैं क्या करता हूँ यहाँ पर फिर दोबारा से स्क्वायर करता हूँ, कहने का मतलब क्या है कि आप एक वेक्टर पर डिफरेंट ऑपरेशन परफॉर्म कर सकते हैं, वेक्टर इज नथिंग बट द अरे ऑफ एलिमेंट, तो उसके अंदर जितने भी एलिमेंट हैं उस हर एक इंडिविजुअल एलिमेंट पर डिफरेंट ऑपरेशन कर सकते हैं, बट उसके लिए कंडीशन क्या है कि आपको स्क्वायर ब्रैकेट में उसको डालना पड़ेगा, तो दैट इज द वे बाय विच यू कैन डू द परफॉर्म मैनी ऑपरेशन साइमल्टेनियसली ऑन द गिवन वेक्टर, इट इज नॉट बीन गिवन टू एनीथिंग ऑन एनी अदर प्रोग्रामिंग लैंग्वेज राइट, दो इधर आ गया पहले उसमें और 16 इधर आ गया, दो एक रो में पहला एलिमेंट रो का 2 होगा और सेकेंड का क्या होगा 16 होगा, ओके, नाउ जस्ट गो फॉर दिस नेक्स्ट वन, इवनली स्पेस्ड वेक्टर, इवनली स्पेस वेक्टर का मतलब क्या है, जो इक्वल स्पेस पे होंगे राइट, देयर इज नो दैट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, इट इज कॉमन टू क्रिएट ए वेक्टर कंटेनिंग इवनली स्पेस नंबर सच एज अ वेक्टर बिलो 5, 6, 7, 8, तुमने कर दिया, क्रिएट ए न्यू वेक्टर नेम x दैट कंटेन्स द वैल्यू 1, 2, 3 इन ऑर्डर, तो क्या करूंगा, ऐसे ही करूंगा, x इक्वल टू 1, 2 एंड 3, ठीक है, नाउ व्हाट इज द टास्क टू फिनिश द टास्क वन, सबमिट, just run it, look at that, this is the main beauty of this live editor which is not been in the earlier version of our MATLAB, task 1 ko maine yahan pe task 1 likh diya, x equal to 1 2 3 likh diya aur uska answer yahan par x equal to 1 2 3 aa gaya without going to the workspace directly, now task 2 isko maine submit kar diya, now the what is the task 2, for long vector go to the task, for long vector containing individual number is not the practical and alternative shorthand method of creating evenly spaced vector, use the operator
this is the column, this is not the semicolon, this is a column, and especially only the start and end button. मतलब क्या है इसका कि जैसे फॉर लूप सी में हम यूज करते थे, उसके अंदर हम क्या करते हैं, फॉर आई इक्वल टू वन, आई लेस देन टेन, आई प्लस प्लस. तो आई प्लस प्लस का मेन पर्पज क्या है कि वो इवनली स्पेस में कि आगे इंक्रीमेंट होगा, दैट इज द इंक्रीमेंटेशन. तो इसके अंदर अगर हमें इवनली स्पेस में इंक्रीमेंट करना है तो कैसे करेंगे, देखो इसमें बोला है क्रिएट ए रो वेक्टर एक्स विद द वैल्यूज ऑफ 1, 2, 3 and 4, बट दिस इज द टाइम यूजिंग द ऑपरेटर. तो मैं क्या कर सकता हूँ, इसको लिख सकता हूँ एक्स इक्वल टू 1, then colon, it's not a semicolon, just look at this one, and 4, ठीक है, and basically run it. आ गया, x equal to 1, 2, 3, 4, automatically, colon का मतलब क्या, it increments the one step, and that's why it is called the evenly spaced. वो क्या मतलब हो गया, evenly spaced, ठीक है, let's just submit, and is it correct? See, everything is doing going on to this one. मतलब task 2 का मैंने create किया, run किया, task 1 पे कोई फर्क नहीं पड़ा, ठीक है, task 1 पे किया तो task उस पे कोई फर्क नहीं पड़ा, ठीक है. तो ये किस में है, live editor के अंदर, ठीक है. Now the task 3, task 3 क्या है, create a row vector named x that start 1 and ends at 5 and each element is separated by 0.5. यहाँ पर आपका क्या आ रहा है कि 0.5 का क्या होना चाहिए, सेपरेट किससे होंगे, 1 और 5 के बीच में 0.5 से सेपरेट होंगे, ठीक है. उसमें किसमें सेपरेटेड थे, स्पेसिंग ऑफ 1. अब यहां पर मुझे क्या करना पड़ेगा, x इक्वल टू, कहां से शुरू करूंगा मैं, कहां से शुरू हुआ स्टार्ट एलिमेंट, फर्स्ट से, और एंड कहां से होगा, 5 से, और उसके बीच में हमें जो स्पेस डालना है वो कितना डालना है, 0.5. तो 0.5 को कैसे डालूंगा, 1 स्पेस 0.5, then 5, then run. See, look at that. 1 के बाद 0.5 का स्पेस कितना हो गया, 1.5, 2 और 2.5. Okay, so this is the task 3, right? Now the task 4. Create a row vector name x that starts at 3 and ends with 13 with each element separated by 2. वो ही बहुत सिंपल है. कैसे करोगे? X then starts with C and ends with 13 with each element separated by 2. बहुत सिंपल सी बात है, बट उसमें तरीका क्या है, इसमें C में हम उसको कैसे करते हैं, I++ से करते हैं. इसमें हमने कैसे कर दिया, उसके पर्टिकुलर कॉलन और उसका सेपरेटर ले लिया, एंड दिस पर्टिकुलर रन इट. क्या आ गया, 3 के बाद क्या हो गया, 5, 5 के बाद 7, 7 के बाद 9, 9 के बाद 11 और 11 के बाद 13. कितना गैप हो गया, 2 का. ध्यान रखिए, दैट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. नाउ सबमिट इट. नाउ द टास्क 5, देयर इज अ वेरी गुड फंक्शन लाइन, क्रिएट अ रो वेक्टर नेम एक्स दैट स्टार्ट एट 1 एंड एंड्स एट 10 एंड कंटेन्स अ 5 एलिमेंट. ठीक है, अब अगर ऐसा हो, 5 एलिमेंट चाहिए मुझे और उसमें स्टार्ट किसी पर्टिकुलर नंबर से होगा, एंड किसी पर्टिकुलर नंबर से होगा, और उसके बीच में क्या होगा, इवनली स्पेस्ड पर्टिकुलर नंबर होंगे. ठीक है, तो हम उसको कैसे कर सकते हैं, विद द हेल्प ऑफ दिस पर्टिकुलर फंक्शन x इक्वल टू लाइन स्पेस एल आई, देखो नीचे आ गया होगा लाइन, एक पूरा फंक्शन आ जाता है, देन 0 से कहां से स्टार्ट करना है, 1 से स्टार्ट करना है टास्क में देखोगे, और कहां से एंड करना है, 10, और कितने एलिमेंट होने चाहिए, 5. ठीक है, मतलब ये एक फंक्शन है जो क्या कर रहा है कि नंबर ऑफ एलिमेंट्स को भी बता रहे हैं कितने नंबर आपको चाहिए. अब वो उसी के अकॉर्डिंगली क्या करेगा, उसको एडजस्ट कर देगा. भाई जस्ट रन इट. एक्स इक्वल टू 1 के बाद 3.25, 5.75, लुक एट दैट, देन दिस 5 नंबर्स हो गए, 5 के बाद 7.75, देन 10.5. उसने कैसे सेपरेट किया है, इक्वल नंबर में सेपरेट किया है, बट एलिमेंट कितने लिए हैं, 5. ओके, इसको हम एक बार उसमें भी कर सकते हैं, लेट्स से अपने मैटलैब में क्लियर. नाउ x इक्वल टू लाइन स्पेस
let's say I start with 1, end with 100, let's say 100, और कितने नंबर होने चाहिए 100 के बीच में? लेट्स से मुझे चाहिए 200 नंबर. लुक एट दैट, आ गया. कितने नंबर लिए उसने? 200. कैसे लिए? 100 से पहले 99.0509. तो दिस इज अ वेरी गुड फंक्शन. जनरली वी यूज दिस वन एज पर आवर रिक्वायरमेंट. मुझे नंबर तो चाहिए, मुझे इंटीजर की जो वैल्यूज है, नंबर साइज जो है वो मुझे इतना बड़ा चाहिए, पर उसके लिए सेपरेशन जो है वो ऑटोमेटिकली उसकी वो देखेगा कितना होना चाहिए. अब देखो, अगर इसको मैं प्लॉट करना चाहता हूँ तो कैसे कर सकता हूँ? प्लॉट, नाउ आई जस्ट गो फॉर, मैंने एक्स लिया था, प्लॉट एक्स. टू गेट दिस वन, 0 से लेके 200 के बीच में इसने पूरी लीनियर लाइन डाली है. ठीक है, तो ये क्या है? डेटा विजुअलाइजेशन. और वहां पर क्या था? डेटा एक्सेस. तो यहाँ पर ये एक्स की वैल्यू जो थी वो किन किन नंबर पे आई है, एक्स और वाई एक्सिस में, इस पर्टिकुलर नंबर पे आई है. ठीक है, सो ये मैं बताऊंगा विजुअलाइजेशन कैसे और करते हैं. राइट, सो दैट इज द थिंग बाय विच यू कैन डू दैट. नाउ सेकेंड टास्क, टास्क 6, ट्रांसपोज एक्स फ्रॉम ए रो वेक्टर टू ए कॉलम वेक्टर यूजिंग द ट्रांसपोज ऑपरेटर. ट्रांसपोज हम करते हैं, तो एक्स फ्रॉम ए रो वेक्टर टू ए कॉलम वेक्टर कैसे करेंगे? एक्स इक्वल टू क्या करेंगे? एक्स देन कॉलम वेक्टर. ट्रांसपोज करने का मतलब क्या है? ऊपर ये बेसिकली ये वाला ऑपरेटर जो आपका डबल ऑपरेटर के नीचे होता है, इसको हम बोलते हैं एपोस्ट्रोफी ऑफिस से नीचे वाला दिस वन. ओके, देन रन इट. रन हो गया. x इक्वल टू कौन सी वैल्यू आ गई जो हमने यहाँ पर दी थी? उसको उसने क्या किया? रो को में ट्रांसपोज कन्वर्ट कर दिया कॉलम के अंदर. ठीक है, सो दैट इज द वन टाइप. देन अगेन गो फॉर सबमिट दिस वन. देन गो फॉर द टास्क 7. गो टू द टास्क. You can create column vectors in a single command by creating a row vector and transposing it all on the particular line. Now the use of parentheses has to specify the order of the operation. Now in a single command, create a column vector named x that starts at 5, bracket mein 5, and ends at 9 and has elements that are spaced by 2. ठीक है, तो कैसे करेंगे? x5 then colon. ठीक है, मतलब कि उसको किस में चेंज करना है? रो को हमें किस में चेंज करना है? कॉलम में चेंज करना है. कॉलम में कैसे चेंज करेंगे? विद द हेल्प ऑफ ट्रांसपोज. और उसके अंदर हमारे पे दो ऑपरेशन हो गए इसके अंदर. एक तो हमें उसको एक कॉलम, एक वेक्टर बनाना है, रो वेक्टर, जिसके अंदर एलिमेंट कितने होंगे. स्टार्ट होगा 5 से, एंड होगा 9 पे, और उससे पहले इस पे वो स्पेस होगा 2 पे. देन उसका ट्रांसपोज इट बिकम्स द, यू कैन जस्ट रन इट आल्सो, देन 5, 7, 9. राइट, सो दैट इज द टास्क 7. राइट, सो दिस इज बाय विच यू कैन डू द एक्सेसिंग ऑफ द एलिमेंट इन टू द वेक्टर. राइट, तो I think everybody should do perform this particular task at your own after going into this particular link. ठीक है. Hello sir. हाँ बताओ. Sir वो सर transpose वाला button sir कहाँ है sir? Keyboard में sir. बेटे transpose वाला button है, अगर आप जाएंगे जहाँ enter लिखा हुआ है, enter से left पे तरफ जाएंगे, जो ASD वाली लाइन है ना, जहाँ पे KL लिखा हुआ है, KL से आगे कॉलन है, कॉलन सेमी कॉलन है, उससे आगे डबल एपोस्ट्रोफिस है, उसके नीचे है कॉलन. दिख गया ना? जो डबल है, देखो. यस सर, यस सर. हाँ दिख गया ना? वो वाला है. हाँ, ये
चीज़ है, थैंक यू सर, ठीक है, हो गया सर, ओके, ठीक है ना, 26% हाँ यस सर, हो गया सर, ठीक है। नाउ एरे क्रिएशन फंक्शन, अब इसमें क्या करना है हमें, एरे फंक्शन की मदद से हमें एक एरे क्रिएट करना है। तो क्रिएट ए वेरिएबल नेम x दैट इज 5x5 मैट्रिक्स ऑफ रैंडम नंबर, दैट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, कि अगर हमें रैंडम नंबर को क्रिएट करना है, रैंडम नंबर कोई भी नंबर हो सकता है, बट उसका मैट्रिक्स का साइज क्या होना चाहिए, 5x5। तो उसमें मुझे क्या करना होगा, जस्ट पहले वेरिएबल को देख लो, ध्यान रखो x इक्वल टू, देन उसके बाद रैंड, रैंड इज नथिंग बट द फंक्शन आर ए एंड डी रैंड, सी देखो सारे नीचे फंक्शन ऑटोमेटिकली आ जाते हैं, देन ब्रैकेट, व्हाट यू हैव टू से डू, इसके अंदर एंटर वैल्यू ऑफ एस ऑफ जेड, 5x5 का करना है, ठीक है। तो इसमें क्या था, 2x2 का करना था, अब इसको 5x5 पे करने के लिए क्या होगा, 5 लिख दूंगा यहाँ पे, देन जस्ट गो फॉर दिस राम, सी इसको तुम कितनी बार भी लिखोगे, अब की बार देखो ये वाला नंबर आया 0.8147, अगर देखोगे दोबारा से, भाई रैंडम नंबर जनरेशन है, दोबारा से इसको मैं यहाँ पर दोबारा से एग्जीक्यूट करता हूँ एक बार, ये देखो चेंज हो गया 0.7577, दैट इज द रैंडम नंबर। जस्ट रिमेम्बर ये जितने भी बता रहा हूँ ये जनरली डेली पर्पज में हमें यूज करने ही होते हैं, एक्सेसिंग ऑफ द एलिमेंट थ्रू रो वैक्टर कॉलम वैक्टर, कैसे इधर कैसे इंक्रीमेंट करना है, कितने स्पेस से इंक्रीमेंट करना है, और लाइन स्पेस, लाइन स्पेस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, बहुत ज्यादा यूज होता है, ठीक है। नाउ दिस टास्क टू, यूज रैंड टू क्रिएट एन अरे दैट कंटेन्स 5 rows and 1 column, मतलब कि अब इसमें इतने कॉलम और रो का बता दिया है, असाइन द रिजल्ट टू वेरिएबल नेम x, अब x इक्वल टू मुझे क्या करना पड़ेगा, x इक्वल टू रैंड देन 5 rows and 1 column, देन अगेन यू हैव टू रन दिस कोड, सी क्या हो गए, कंटेन्स 5 rows and 1 column, ठीक है, तो 1 column हो गई एंड 5 rows हो गई, तो दैट इज अ रैंडम नंबर क्रिएशन सबमिटेड, ये हो गया आपका। उसके बाद टास्क थी, यूज द जीरो फंक्शन टू क्रिएट ए मैट्रिक्स ऑफ ऑल जीरो एज अ 6 rows and 3 columns, असाइन द रिजल्ट टू ए वैल्यू नंबर x, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये किसके लिए यूज हो रहा है, इनिशियलाइजेशन, जब हम x इक्वल टू जीरो करते हैं c के अंदर, बट यहां पर हम क्या कर रहे हैं, इनिशियलाइजेशन कर रहे हैं, कैसे, विद द हेल्प ऑफ जीरो। आपको सबको पता है मैटलैब में जो भी वेरिएबल है वो किसमें स्टोर होता है, अरे ऑफ एलिमेंट्स इज द स्टोर ऑफ द मैट्रिक्स फॉर्म में, तो जो हम जीरो करेंगे वो भी किस फॉर्म में करेंगे, हम मैट्रिक्स फॉर्म में करेंगे, और उसको करने के लिए क्या तरीका है, अब देखो इसके हम टास्क करते हैं, यूज अ जीरो फंक्शन टू क्रिएट ए मैट्रिक्स ऑफ ऑल जीरोस दैट हैज 6 rows and 3 columns, 6x3, असाइन द रिजल्ट टू वेरिएबल नेम x, तो x इज इक्वल टू जीरोस, जीरो इज द फंक्शन, ओके आ गया जीरोस, 6 rows and 3 columns, देन रन, सिक्स रोज एंड थ्री कॉलम, 0000। अब इस मैट्रिक्स को तुम किसी भी मैट्रिक्स से आए, ये एक तरीके क्या होगी, आपकी डबी मैट्रिक्स हो गई, अगर आप मल्टीप्लीकेशन करना चाहते हैं किसी और मैट्रिक्स के साथ, तो इसको आप क्या कर सकते हैं, इसको चेंज कर सकते हैं, ये आपको आना चाहिए, मैटलैब का बेस है ये, आगे आपको कुछ चीजें आपको हाई दिखेंगी, पर वो क्या होगा फर्दर, इट विल बी सिंपलेस्ट आफ्टर डूइंग दिस वन, बिकॉज दिस इज अ वेरी बेस, अगर आपको ये नहीं पता लगेगा तो यू कांट डू दैट एनीथिंग, ओके, सो वी जस्ट गो फॉर द नेक्स्ट, इंडेक्सिंग इनटू अरे, इंडेक्सिंग का मतलब क्या होता है कि उस पर्टिकुलर अरे को हम क्या, अरे को क्या देते हैं, नाम दे देते हैं, यू कैन एक्सट्रैक्ट वैल्यू, दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट, कि फ्रॉम एनी अरे यूजिंग रो एंड कॉलम इंडेक्सिंग, ठीक है, तो उसको देने में उसका क्या मतलब है कि अगर मुझे किसी पर्टिकुलर रो या कॉलम के अंदर मुझे कोई पर्टिकुलर एलिमेंट चाहिए तो उसको कैसे हम एक्सट्रैक्ट करते हैं, दैट्स वेरी डिफिकल्ट टू डू इन द सी, भाई लेट्स से आपके पास एक मैट्रिक्स है जो 100x100 की है, अब उस 100x100 में मुझे 70th रो का 89 कॉलम चाहिए, ठीक है, कैसे लेंगे,
इट्स वेरी डिफिकल्ट टू सी. पहले एक्सेस करोगे सारे एलिमेंट वन बाय वन बाय वन, उसके बाद आप उसको लोगे. बट हेयर इट्स नॉट ए वेरी बिग डील. इसमें क्या करना है, इसमें देखो एक लोड डेटा फाइल किया हुआ है, डेटा 7x3. देखो ये है लाइव एडिटर का मेन फंक्शन, मेन फायदा. ठीक है, इसको आप डायरेक्टली आप क्या कर सकते हो, यहाँ से आप लिख सकते हो तो वो सब कुछ आपको सामने दिखाता रहेगा. ये 7x3 का एक है. अब मुझे मेरा टास्क क्या है, क्रिएट ए वेरिएबल एक्स दैट कंटेन्स द वैल्यू इन द सिक्स्थ रो एंड थर्ड कॉलम ऑफ द वेरिएबल डेटा. बहुत इंपॉर्टेंट है, देखो ध्यान से. सिक्स्थ रो, क्रिएट ए वेरिएबल एक्स कर दिया दैट कंटेन्स द वैल्यू इन द कंटेन्स द वैल्यू इन द सिक्स्थ रो. सिक्स्थ रो कौन सी होगी, 1, 2, 3, 4, 5, 6. सिक्स्थ रो 6.1100 वाली रो हो गई. एंड थर्ड कॉलम, थर्ड कॉलम कौन सा हो गया, दिस इज नथिंग बट द 2.8739 ऑफ द वेरिएबल डेटा. अब मुझे क्या करना पड़ेगा, x इक्वल टू डेटा, डेटा इज नथिंग बट द फाइल मैट्रिक्स एंड व्हाट हैव टू गिव द सिक्स्थ रो एंड थर्ड कॉलम. बहुत इंपॉर्टेंट फंक्शन है ये, बहुत इंपॉर्टेंट. जब आप मैटलैब में कोडिंग करते हैं तो ये बहुत जरूरत पड़ता है इसका. देन आई जस्ट रन इट, सी आ गया 9.0698. ठीक है, जो उसके अंदर था सिक्स्थ रो, 2, 3, 4, 5, 6 रो एंड थर्ड कॉलम 9.0698. राइट, सो दिस इज, यू कैन जस्ट डू दैट. एवरीबडी इज गेटिंग दिस वन, किसी को कोई डाउट तो नहीं इसको करने में. दोबारा से एक बार करना है तो वी कैन डू दैट. एक बार दोबारा से कर लेते हैं, एक बार यहां पे चेंज कर देता हूं मैं. अब मुझे क्या करना है, लेट्स से 7x4 है, सेवेंथ रो में से सेकेंड कॉलम, सेवेंथ रो 1, 2, 3, 4, 5, 6 सेवेंथ रो में सेकेंड कॉलम क्या हो गया 2.400. ठीक है, मे बी इट विल वर्क, अदरवाइज नॉट, बिकॉज द इंस्ट्रक्टर इज गिविंग द टास्क ऑफ दिस वन. आई विल डू दैट. क्या आ गया 2.5400. राइट, सो दिस इज द वे, दिस वेरी इंपॉर्टेंट. आई एम टेलिंग यू अगेन, इंडेक्सिंग इनटू अरेज इज वेरी इंपॉर्टेंट. ये बहुत जरूरत पड़ती है. क्या करना है, इसका सिंटेक्स क्या है, ये वेरिएबल हो गया और मैट्रिक्स कौन सी है, डेटा जो फाइल है और उसके अंदर रो एंड कॉलम आपको वहां पे लेके चलना है. नाउ जस्ट गो फॉर दिस टास्क टू. यू कैन यूज द मैटलैब कीवर्ड एंड एज ए आइदर ए रो और कॉलम इंडेक्स टू रेफरेंस टू द लास्ट एलिमेंट. अब उसको कैसे करेंगे, यूज द एंड कीवर्ड टू ऑब्टेन द वैल्यू इन द लास्ट रो ऑफ थर्ड कॉलम ऑफ द वेरिएबल डेटा. असाइन दिस वेरिएबल टू ए वेरिएबल नेम x. वेरिएबल ले लिया आपने x, एंड हमारा किस वाली मैट्रिक्स में से एक्सेस करना है, सी इट्स अ मैट्रिक्स, डेटा क्या है, एक मैट्रिक्स का नाम है. ठीक है, उसको मैंने इंडेक्स कर दिया. राइट, तो उसको मैं क्या लिखूंगा, x इक्वल टू डेटा, देन उसके अंदर क्या होगा, हमें क्या करना, यूज द एंड कीवर्ड टू ऑब्टेन द वैल्यू इन द लास्ट रो ऑफ थर्ड कॉलम ऑफ द वेरिएबल डेटा. मतलब कि वैल्यू इन द लास्ट रो एंड थर्ड कॉलम, लास्ट रो कौन सी है 38.00 एंड थर्ड कॉलम कौन सा हो गया 5.30022. ठीक है, तो वो मुझे इसमें लिखना है. ठीक है, तो कैसे लिखूंगा, x इक्वल टू डेटा एंड देन कॉमा देन थर्ड कॉलम देन एग्जीक्यूट. क्या आ गया, देखो 5.302. एंड का मतलब क्या हो गया, कि एंड इज आइदर एज ए रो और कॉलम इंडेक्स टू रेफरेंस टू द लास्ट एलिमेंट. लास्ट एलिमेंट जो होगा रो का या कॉलम का. ये ट्रिक्स हैं जो आपको याद रखनी पड़ेंगी सारी, इंडेक्सिंग इनटू अरेज क्या है, कैसे हम कॉलम्स को वेक्टर की फॉर्म में करते हैं, कैसे हम उसको एक्सेस करते हैं, वो सारा का सारा किसमें आता है, इस पर्टिकुलर में इसके तरीके से आपको देखना पड़ेगा. दैट इज नॉट बीन टॉट ड्यूरिंग द बेसिकली लैब में, हम ये सब चीजें नहीं पढ़ाते हैं, बिकॉज टेक्स द टाइम. नाउ टास्क 3. नाउ यू कैन यूज अर्थमेटिकल विद द कीवर्ड एंड, एंड माइनस वन एंड माइनस टू. जो लास्ट का वेरिएबल है उसमें से आपने क्या किया, सेकंड टू द लास्ट.
एंड थर्ड कॉलम में से उसका हमने क्या ले लिया, वो लास्ट का एलिमेंट ले लिया, तो क्या क्या करना है, क्रिएट ए स्केलर वेरिएबल एक्स दैट कंटेन्स द वैल्यू इन द सेकेंड टू द लास्ट, सेकेंड टू सेकेंड लास्ट हो गया डेटा, देन एंड माइनस कंटेन्स द वैल्यू टू सेकेंड टू द लास्ट एंड रो एंड थर्ड कॉलम ऑफ द डेटा, ठीक है, तो कंटेन्स द वैल्यू टू सेकेंड टू द लास्ट रो एंड माइनस वन एंड माइनस थर्ड, ठीक है. नाउ विल डू दैट एक्स गो टू 23, ठीक है, एंड माइनस वन 23 एंड थर्ड कॉलम ऑफ डेटा, वो भी क्या हो गया, बेसिकली सेकेंड लास्ट कितना हो गया 23. So that's why it is basically contains the value of the second to the last and row and third column of the data. Okay, so do that incorrect. Kya hona chahiye? Phir dobara se padho. Third column. Okay, third column kahan se aayega? Create a scalar variable x that contains the value in the second to the last. Ye second to the last ho gaya. रो एंड थर्ड कॉलम ऑफ द डेटा, ठीक है, थर्ड कॉलम ऑफ द डेटा कौन सा हो गया, ये हो गया. अब इसको कैसे लिखोगे, सेकेंड टू द लास्ट कैसे लिखोगे, एंड माइनस टू रो एंड थर्ड कॉलम ऑफ द डेटा, second to the last and third column, we do that incorrect, again incorrect. I know that second to the last kya hoga, and minus one row and third column of the data, third column kaun sa ho gaya, ye wala ho gaya third column and second to the last. सेकेंड टू द लास्ट ये हो गया, तो इसको आपको क्या लिखना पड़ेगा, ये हम गलती कर रहे थे, सेकेंड टू द लास्ट एंड थर्ड कॉलम, ओके, राइट, नीचे आ गया, देन अगेन इट इज द 9.6098, मतलब हम इसको टारगेट कर रहे थे 9.6098 को, जो कहां से आ रहा था, सेकंड टू द लास्ट एंड थर्ड कॉलम ऑफ द डेटा, थर्ड कॉलम ये हो गया सेकंड टू द लास्ट, हम बार बार थर्ड कॉलम को भी माइनस वन कर रहे थे जो कि नहीं होगा, देन सबमिटेड इसका करें, ठीक है, गो फॉर दिस वन. एक्सट्रैक्टिंग मल्टीपल एलिमेंट, दैट्स आल्सो वेरी इंपॉर्टेंट, कि अगर हमें मल्टीपल एलिमेंट्स लेने हैं जहां पर हमें उसका साइज नहीं पता, तो कैसे लेंगे, क्रिएट अ वेरिएबल नेम डेंसिटी दैट कंटेन्स द सेकंड कॉलम ऑफ द मैट्रिक्स नेम डेटा, तो कैसे लेंगे, क्रिएट अ वेरिएबल नेम डेंसिटी
equal to contain the second column of the matrix name data. Second पूरा कॉलम हमें एक्सेस करना है. डेटा का पूरा कौन सा कॉलम लेना है? सेकंड कॉलम लेना है. ठीक है, सेकंड कॉलम ऑफ द मैट्रिक्स नेम डेटा. कैसे लेंगे उसको हम? कॉलन ऑपरेटर स्पेसिफाई करता है ऑल एलिमेंट्स इन दैट सिंटैक्स सीरीज रो वेक्टर कंटेनिंग ऑल द एलिमेंट्स ऑफ द सेकंड रो ऑफ ए. अब हमें इसमें क्या लेना है? कंटेन द सेकंड कॉलम. सेकंड कॉलम में करने के लिए क्या करना पड़ेगा? यहां पर हम इसको करने के बाद हमें क्या करना है? सेकंड सेकंड कॉलम देन डू दैट. ठीक है, एक बार देखो उसको सिंटैक्स को. सी क्या किया मैंने कि हमें सेकंड कॉलम ऑफ द मैट्रिक्स में से उठाना है सारा. सेकंड कॉलम कौन सा हो गया? ये वाला हो गया. ये पूरा का पूरा हमने उठा लिया. रो को हमने टच नहीं किया, केवल सेकंड कॉलम को उठाया. ठीक है, तो उसको सिंटैक्स क्या होगा? सेमी कॉलम, बिकॉज सेमी कॉलम डिफरेंस करता है रो एंड कॉलम के बीच में. तो इसके बीच में हमने क्या किया, उसको हमने रो को ऐसे छोड़ दिया बिना किसी इंडेक्सिंग करे हुए, केवल सेकंड कॉलम को हमने उसमें उठा लिया. तो सेकंड कॉलम पूरा का पूरा उठा मल्टीपल एलिमेंट का हमने ले लिया. सो दैट इज नथिंग बट द एक्सेप्टिंग मल्टीपल एलिमेंट, दैट इज द करेक्ट. ठीक है, अगर आप इसको करना चाहते हो फोर्थ, अगर आप इसको रो में डालना चाहते हो, रो का कैसे डालोगे? अगर मुझे सेकंड रो चाहिए, ठीक है, राइट, तो रो को कैसे करूंगा मैं? सेकंड देन ब्रैकेट कॉल देन कॉलन सी. ये पूरी सेकंड रो आ गई, मतलब पूरी के पूरे मल्टीपल एलिमेंट आ गए. ठीक है, सो दैट इज द टास्क. देन द टास्क टू, द कॉलन ऑपरेटर कैन रेफर टू द रेंज ऑफ वैल्यू. द कॉलन सिंटैक्स क्रिएट्स अ मैट्रिक्स कंटेनिंग द फर्स्ट सेकंड एंड थर्ड रोज ऑफ द मैट्रिक्स ए. द क्रिएट ए वेरिएबल, अगेन वेरिएबल कौन सा क्रिएट करना? वॉल्यूम कंटेनिंग द लास्ट टू कॉलम ऑफ द डेटा. लास्ट टू कॉलम ऑफ द डेटा, ठीक है, तो लास्ट टू कॉलम को डेटा को लेने के लिए क्या करना पड़ेगा हमें? फर्स्ट सेकंड एंड थर्ड रो ऑफ द मैट्रिक्स ए. ठीक है, लास्ट टू कॉलम को लेने के लिए हमें कॉलम से ही इसको लास्ट टू कॉलम्स ऑफ द डेटा. लास्ट टू कॉलम कौन से हैं इसके? ये वाले दोनों कॉलम हैं. इसको करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा? फर्स्ट दिस कॉलम देन लास्ट टू से क्या करना पड़ेगा हमारा? कौन सा है? फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ. ठीक है, थर्ड देन फोर्थ. मे बी इट विल वर्क, आई हैव टू लुक एट दैट. इनवैलिड यूज ऑफ द ऑपरेटर, कहीं पर हमने गलती की है? कहां पर गलती की है? ओ, यहां पर हमने वो नहीं लगाया डेटा. ओके, आ गया. ये बीच में क्या है, पहले तो रो का एक सेपरेशन कर दिया हमने सिंपल कॉलम से, और उसके बाद ये रो एंड कॉलम, हमें क्या चाहिए? कॉलम चाहिए. तो जो कॉलम चाहिए उसको हमें, हमने केवल कॉलम ही हम एक्सेस करेंगे. कैसे करेंगे? यहाँ पर हमें थ्री सेकंड लास्ट टू कॉलम कौन से हो गए? थ्री और फोर. कितने कॉलम है? एक दो तीन चार. तो तीन से लेके चार के बीच तक देखो, उसमें तीन ऑपरेटर्स काम कर रहे हैं. एक तो स्टैपिंग ऑपरेटर काम कर रहा है इवनली स्पेस्ड वाला, एक हमारा कॉलम रोज वाला काम कर रहा है, एक हमारा ये रेफरेंसिंग काम कर रहा है. तो तीन इसमें काम कर रहा है. तो सबमिटेड सेम करेंगे. डज द वॉल्यूम वेरिएबल वॉल्यूम एग्जिस्ट? क्रिएट ए वेरिएबल वॉल्यूम. डू इज द वॉल्यूम असाइन करेक्टली? हमने क्या लिखा है भाई? वॉल्यूम है ये, वॉल्यूम वॉल्यूम.
See, that is the main aim of this. It is a case sensitive, and you have to take care of this one. Error should come. Error is the right way to get understand the thing. ये देखो correct हो गया. पहले हमने volume लिखा था, that's why it gives it, because they are giving the task. Try to understand. Right. So that is the way by which you can do this. Now, task C. A single index value using a single index value create a variable name p that containing the sixth element in the vector density. Create a variable name क्या करना है? P हमें variable create करना है equal to contain sixth element in the vector density. So vector क्या है हमारा? Density. Then six. एरर कोई बात नहीं. इसमें देखो क्या प्रॉब्लम था हमें, क्या यूजिंग द सिंगल इंडेक्स वैल्यू क्रिएट ए वेरिएबल नेम पी, कर दिया पी, कंटेनिंग द सिक्स्थ एलिमेंट इन द वेक्टर डेंसिटी. ठीक है, तो डेंसिटी सिक्स्थ एलिमेंट इन द वेक्टर डेंसिटी. ओके, तो बिकॉज डेंसिटी देखो हमने यहाँ पर डाला था, तो इसलिए वो इंडेक्स एक्सीड आ गया. अब हमें क्या करना पड़ेगा, दोबारा से हमें एक बार डेंसिटी को रन करना पड़ेगा. वी हैव टू गो अगेन फॉर दिस वन, दैट्स व्हाई इट क्रिएटेड प्रॉब्लम. सो व्हाट नीड्स टू बी डन, we have to remove this one because this will create a problem. How to remove? Are you getting my point? क्या problem था इसमें? क्योंकि इसके अंदर density दो बार इसका variable आ गया, तो जो latest density की value है वो कितनी है? 1 by 4 ये वाली वैल्यू है. That's why we have to remove all this particular number. So how to remove this one? Load data file. Okay, then data. Okay, then density. Okay, data. This one. Now, what is our task? Task is nothing but density that contains second column of the vector matrix name data. ठीक है, तो second column हम कैसे लेंगे? Second column. टास्क वन है, हमें तो टास्क थ्री पे चले गए थे. सिंगल इंडेक्स क्रिएट वेरिएबल नेम पी, सिक्स एलिमेंट इसमें है ही नहीं डेंसिटी के अंदर. ठीक है, क्योंकि डेंसिटी के अंदर कुछ और होगा. हम एक काम करते हैं, हम थर्ड एलिमेंट ले लेते हैं.
थर्ड एलिमेंट ले लेते हैं हम, पी इज इक्वल टू डेंसिटी, ठीक है, और उसका थर्ड सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन राइट. सो यू जस्ट डू द सम इनकरेक्ट बिकॉज पी एग्जिस्ट उनके अकॉर्डिंगली जो एग्जिस्ट करते हैं सिक्स एलिमेंट में P साइन करेक्टली. तो P जो है वो हमेशा असाइन करेक्टली नहीं किया है. सो दैट इज नॉट ए प्रॉब्लम एट ऑल. यू कैन डू दैट विद योर सेल्फ. दिस इज ऑफ यू बिकॉज हमने शुरू में कुछ अलग चेंज कर दिया था. सो दैट इज द वे बाय विच यू कैन परफॉर्म दिस वन टास्क. ओके सो फाइन. ओके anything so today we just finish it here right and we will go for I think for the next one we will do more examples and more more operators using on that but inko pehle yaad rakho ki kaise inko hame execute karna hai kaise changes karne hain kaise hame inka graph lena hai ab visualization jo hoga wo next usme main aapko bataunga ek baar theek hai. So, any query right now? Anybody? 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 Question answer? Any questions? Okay, fine. So on our next class on the Monday, we will complete it all these operations, accessing operations. अभी हमने क्या किया है कि how to access the elements into the array. Then we will perform the operations on this particular array element, and then afterwards we will just go for the visualization. Then afterwards we how to import the data, and afterwards how to use all this particular toolboxes into that. Fine. If anybody has a question, then we can just ask right now. Anu sir, hello. If any question you will have your mind, then you can just send me a mail, or otherwise you can just ask me directly into our next session, right? Then we will discuss completely of this one, right? So as per what today, we will just finish the lecture by this time, right? And we will meet again on Monday with all more examples on that and no new features of the MATLAB. By that. I am very much thankful to all of you, right? And be at home and stay at home, be safe, right? Thank you very much.
अनु सर, हेलो हेलो वैभव सर, वैभव सर, वैभव सर, वैभव सर, वैभव सर चले गए बेचारी, आवाज देखे बच्चों की आवाज आ रही है? नहीं अभी हम ही दोनों हैं सर, बस चलिए रख रहे हैं। चलिए मैम, अच्छा रहा आज का दिन भी, आगे अब देखते हैं कल होगा, कल मनीष सर का है और फिर इसको आराम से प्लान करते हैं कैसे कैसे हमें वैलिडेटरी सेशन कराना है। ठीक है मैम, ओके मैम।